दोस्तों आखिरी गेंद पर रिंकू सिंह का भाग। तो दोस्तों यह मैच जीत गया 2 विकेट से। T20 मैच रिंकू सिंह ने जब छक्का लगाया तब एक ही पुलिस वाला रिंकू सिंह से मिलने आया और कहने लगा, भाई तुम महान क्रिकेटर बनोगे एक दिन। तब रिंकू सिंह ने क्या कहा यह सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। तब उनके साथ आए KKR के कोच ने कहा, रिंकू सिंह तुम एक दिन दुनिया के सबसे खतरनाक फिनिशर बनोगे। तो रिंकू सिंह की आंखों में आंसू आने लगे और कहा, सर आपने मुझ पर भरोसा दिखाया और मौका दिया। तो दोस्तों रिंकू सिंह ने लास्ट बॉल पर छक्का मारकर भारत को यह मैच 2 विकेट से जिता दिया। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद दोस्तों।